अगर किसी व्यक्ति का नाक बसता हो रात में या फिर कोई खर्राटा लेता है रात में, तो रात से सोने से पहले या सोते समय देसी गाय का घी क्या है हल्का गर्म करना है। देसी गाय का घी थोड़ा सा हल्का गर्म करना है। 2 से 3 बूंद रात में सोते समय नाक के दोनों छिद्रों में डालना है और सो जाना है। 3 से 4 दिन लगातार ये प्रयोग करने से ये समस्या जड़ से समाप्त हो जाती है। और इस प्रयोग को करने से आपको 5 से 6 घंटे की नींद आराम से 5 से 6 घंटे की नींद अच्छी तरह से आती है। वीडियो और जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए।